एंटरटेनमेंट वर्ल्ड में आपका स्वागत है। जंगल में आज अजीब सी बात, आसमान से गिरी रंगीन सौगात, पेड़ों से टपकी मीठी फुहार, जेली बीन्स की हुई बरसात अपार। बंदर कूदा वहाँ क्या मिठाई, हर डाल पर रंगीन लड़ी सजाई, लाल पीली हरी नीली बीन सब चमके जैसे सपनों की स्क्रीन। खरगोश बोला थोड़ी हमें भी दो, तोता बोला सब मिलकर खाओ तो, बंदर हंसा बोला सही बात है, मिठास बांटने में ही असली स्वाद है। सबने मिलकर बीन्स बांटी, हंसी से गूंज उठी पूरी घाटी, जो ज्यादा खाया पेट दुखाया, पर बांटने वाले ने मजा पाया। मीठी बारिश ने सिखाया आज साझा करने में है असली मिठास। लालच छोड़ो प्रेम अपनाओ, थोड़ा खाओ सबको खिलाओ। खरगोश बोला थोड़ी हमें भी दो, तोता बोला सब मिलकर खाओ तो, बंदर हंसा बोला सही बात है,